हाँ जी, तो दोस्तों हम लोग पहुँच गए थे यहाँ पे तकरीबन 8:30 बजे। फिर हम लोग ने यहाँ पे थोड़ा सा नाश्ता किया एंड अभी यहाँ पे थोड़ा सा इसका एक्सटीरियर शूट कर रहे थे कैमरे से। एक्सटीरियर ड्रोन से लाइक पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि इधर है ना पूरे बहुत सारे पेड़ है और तार भी है। हाँ, तार भी है तो शूट नहीं कर पा रहे हम लोग। ठीक है, तो अभी कोई नहीं, जितना हो सका हमने इसका एक्सटीरियर पर्टिकुलर शूट करना था हमको, वो शूट कर लिया हमने अभी। एंड अभी जा रहे हैं फिर से रूम में। ठीक है, तो ऐसा मतलब मूवी देखते हैं, टाइम पास करते हैं। ठीक है, फिर सुबह मैं आपको मिलता हूँ। तो गाइस, ये रही प्रॉपर्टी नीतू भैया की, जो कि अंडर होम टेल्स आती है। ये रही बहुत ही खूबसूरत व्यू इसका। एंड ये रहा कुछ व्यू उसका, देखो। ठीक है, तो यही चीज़ मैं आपको गाइस दिखाऊंगा सिनेमेटिक्स में। ठीक है, क्योंकि सिद्धू हमारे सिनेमेटिक निकाल रहा है। ठीक है भाई नहीं, और यहाँ से क्या खतरनाक व्यू आता है देख लो। लाइक बोलते हैं ना कि हेवन जैसा फील आ रही है पूरी, और आवाज़ आपको पता ही होगी क्या आ रही है अभी। तो ये देखो कुछ खतरनाक व्यू है, खतरनाक। तो गैस हो रही प्रॉपर्टी एंड पे हम लोग ने यहाँ पे बहुत ही मतलब खतरनाक शॉट निकाले, जो कि आपने देख लिया अभी। ठीक है, तो अभी क्या करते हैं, यहाँ से निकलते हैं। एंड सही में मैं लग नहीं रहा कि इस बार हिमाचल में आया, इस बार लग रहा है मैं केरला में आया हूँ। एक से एक बढ़ गया लोकेशन। बस हाँ, केरला में थोड़े पहाड़ कम हो गए, लेकिन इधर पानी और हवा और पहाड़ और ब्यूटीफुल से ऐसी लोकेशन। ठीक है, तो ऐसे लोकेशन कोई गाइस आपको चिल करना हो तो नीचे दिए गई डिस्क्रिप्शन में लिंक है होम टेल्स की, वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, चलो अभी निकल रहे हैं यहाँ से, फिर चलो रितु भाई मिलते हैं। ठीक है, चलो। तो गाइस, ये रहा उस वाला होम स्टे का बोर्ड, नोट डाउन कर लेना। एंड यहाँ से जाना होता है फिर वहाँ पूरा घूम के सीधा होम स्टे पे। तो कभी कोई नहीं, हम भी अपने कैब निकालते हैं, फिर चलते हैं नेक्स्ट लोकेशन की तरफ। इस बार काफ़ी कुछ वर्क किया है मैं, वर्क तो व्लॉगिंग ठीक से नहीं हो पाएगी शायद, या फिर लाइक जो सीनरी आपको मैं दिखाना चाहता वो नहीं दिख पाएगी होगी सबको। ठीक है, तो एक बार यहाँ से देख लो व्यू, और ये रही रोड उसकी जाने के लिए। ठीक है, वो चलते हैं अपनी प्रॉपर्टी पे। हाँ जी, तो गाइस गुड मॉर्निंग। ये है हमारा लास्ट डे शूट का। एंड शूट करने के बाद हम लोग आए थे जीपी से सीधा चेंज। एंड चेंज में गाइस रुकने के लिए लाइक हमने सोचा कि नीचे रुक जाते हैं कॉरिडोर में। तो कॉरिडोर पे गाइस एक मस्त सी प्रॉपर्टी है प्रकाश भाई की, जो है गाइस चेंज में पूरा इधर का सीन देख लो एक बार, ताकि आप वीडियो देख के भी आपको पता चल जाए कि ये प्रॉपर्टी है। ठीक है,
तो गैस मैं थोड़ा सा इंटीरियर आपको दिखा देता हूँ उसका। तो ये रहा गैस इंटीरियर जहाँ पे हम लोग ने कल नाइट बिताई थी। अच्छी सी नींद आई, मज़ा आ गया, व्यू का, पानी का आवाज़ बैठ थी झरमर झरमर, ठीक है। एंड अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं ताकि हमको अपना बोलेरो कैंपर फिर से मिल जाए और सामान थोड़ा सा ट्रांसफ़र करना है। एंड फिर निकलते हैं ऑट के लिए, लास्ट डे अपना। फिर देखते हैं आगे के अपडेट में क्या दिखता है, ठीक है। तो ये रहा कुछ यहाँ से और सीढ़ी जा रहा है नीचे। तो गाइस ये कॉरिडोर होम से जो इस जगह पे जहाँ से आप सेंस का हर एक कोना भी घूम सकते हैं और रात को आप इधर उधर ना भटको। इसके लिए होम स्टे बहुत ही मतलब क्लोज है सेंस और मेन तो ग्राउंड लेवल पे कि बंदा रात को है ना कैब ढूंढे फिर वहाँ से दूसरे होम स्टे पे जाए, ऐसा कुछ सीन नहीं है यहाँ पे। बस मतलब एक ही रोड टच है होम से, ताकि आप रात को भी ना भटके। खाना भी अच्छा सा मिल जाता है। प्रकाश भाई ने जैसे हमको कल खाना खिलाया था, बहुत ही खाना अच्छा था। एंड प्रकाश भाई ठीक है, थैंक यू सेवा के लिए। आपको रात को परेशान किया था। चलो ठीक है। Driving through the New York rain, roll down my window and let the rain in. You call me by my name, too late to turn home. We chase the night away. Come on, come on, come on, come away. Let's dance to whatever, something to remember. Come on, come on, come on, come away. तो गाइस अभी हम लोग आए थे रुपी वैली वाटरफॉल के पास। पिछली बार मैं आया था पर नहाया हुआ नहीं था, पता नहीं बीच में नहाता हूँ कि, लेकिन इस बार डाउनफॉल बहुत अच्छा आ चुके हैं, ठीक है। तो मेरे पीछे आपको अभी दिखाता हूँ मैं रुपी वाटरफॉल, ठीक है। ये रहो।